हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू A24 नॉलेज ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब द चैनल और हाँ, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलिएगा, जिससे हमारे लेटेस्ट वीडियो अपडेट आपको लगातार मिलते रहें। हेलो फ्रेंड्स, हम आए आपके सामने कुछ एडमिट कार्ड्स की डिटेल्स को लेकर। जी हाँ दोस्तों, कि कई वैकेंसीज जो निकली हुई थी या जो पहले इनके पेपर कंडक्ट हो चुके हैं उनके फेज 2 या उनके प्री एग्जामिनेशन के लिए कई विभागों ने जो है एडमिट कार्ड आपके जारी कर दिए हैं, जिनमें है आपके नाबार्ड, एसएससी जेई, एसएसबी और दिल्ली हाई कोर्ट के। तो जानते हैं कैसे आप इस एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले है आपके सामने नाबार्ड का जो ऑफिशियल वेबसाइट है इसकी, जिसमें आपकी असिस्टेंट मैनेजर इन ग्रेड ए आरडीबीएस के लिए जो वैकेंसीज है वो निकाली गई थी। वो वैकेंसीज के जो प्री एग्जाम है आपके, उनके लिए एडमिट कार्ड जो है जारी कर दिया गया है। ये इसका लिंक है, आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां पर जाकर आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ लॉगिन क्रेडेंशियल दिखेंगे, जहां इंग्लिश और हिंदी है। वहां पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड या डेट ऑफ बर्थ आप कुछ भी डाल सकते हैं, सिक्योरिटी कोड है। उसके बाद आपको लॉगिन करना है। नाबार्ड का जो एडमिट कार्ड है वो आप डाउनलोड कर पाएंगे। उसके बाद फ्रेंड्स बात करते हैं एसएससी की। तो एसएससी का जो एसएससी जेई का जो पेपर था, उसका जो फर्स्ट है प्री एग्जाम था वो आपका हो चुका है। अब इसका जो सेकंड टायर है उसका एग्जाम होना है, जिसके लिए एडमिट कार्ड जो है जारी कर दिए गए हैं। ये बाई रीजन निकलते हैं। अभी मैं आपके सामने दिखा रहा हूं वो नॉर्थ रीजन का है, जिसमें आपके एडमिट कार्ड जो है सभी रीजन के लिए जो है जारी कर दिए गए हैं। तो आपको जो एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट है ssconline.nic.in पर जाकर अपने रीजन को चुनकर आप वहां से अपना जो है एडमिट कार्ड है वो जारी कर सकते हैं। इसको डाउनलोड करने के लिए आपके 3 तरीके हैं, जिसमें आप अपने रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ के साथ, रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ के साथ। यदि आपके पास अपना रोल नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है तो आप अपना नाम टाइप कीजिए, डेट ऑफ बर्थ डालिए और सर्च स्टेटस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आप अपना जो है एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। उसके बाद बात करते हैं एसएसबी की, सशस्त्र सीमा बल, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स का ये एडमिट कार्ड है, जिसमें जो पहले इसकी जो रिटर्न एग्जामिनेशन हुई थी एसआई, एएसआई और एससी हैंड कांस्टेबल, उनके लिए जिनके 2017 में एग्जाम कंडक्ट किया गया था, इसके पीईटी, पीएसटी और डॉक्यूमेंटेशन के लिए आपके जो है एडमिट कार्ड जारी कर दिए गए हैं। इधर इसमें आपको डालना है अपना रोल नंबर और यहाँ आपको डालना है अपना डेट ऑफ मंथ, ईयर और अपना साल, और आपको सिक्योरिटी कोड डालना है और डाउनलोड एडमिट कार्ड पर क्लिक करना है और आपका जो है एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। ये जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पर क्लिक करके आप सीधे इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं दिल्ली हाई कोर्ट की। तो दोस्तों ये हाई कोर्ट का जो जूनियर जुडिशियल असिस्टेंट और रजिस्ट्रार एग्जामिनेशन 2017 हुआ था, उसका टाइपिंग टेस्ट का आपके जो कंप्यूटर पे होने वाला है, उसके लिए एडमिट कार्ड जो है जारी कर दिए गए हैं, जिसमें आपको यहां पर अपना जो रोल नंबर है, डेट ऑफ बर्थ है और अपनी ईमेल आईडी आपको यहां पर लिखनी होगी और सबमिट बटन पर क्लिक करना होगा। उसके बाद अपने हाई कोर्ट ऑफ दिल्ली के जो एडमिट कार्ड है, आपके जो टाइपिंग टेस्ट है, उसके लिए आप इसको डाउनलोड कर पाएंगे। इसका लिंक भी आपको डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये थी कई विभागों से रिलेटेड एडमिट कार्ड की जानकारी जो मैंने आपके साथ शेयर की। यदि आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कर दीजिए और हमारे ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए आप जा सकते हैं www.youtube.com/A24knowledge पे। एंड लास्ट, थैंक्स फॉर वॉचिंग।